Get your instrument along with you. Till then, anyone with their instrument will like to play something for us. We like to listen till the other participants are joining. We have got 5 minutes. I think we can listen to any one of you. If any one of you wants to play something, can unmute yourself and please play something for us. Any one of you? No one? Sir, only instruments or vocal also we can play. You want to sing something for us? Yes. Yes, Adi, for sure you can go ahead. And Ishan, till then we are starting the session. Please turn the spotlight to the speaker view so that we can see whosoever is speaking or... Yep, sure. And Adi, please turn on camera also. We will like to see you as well while singing. Yes, okay. Am I clear? Yeah, you're audible. Please. Sir, I'm singing. तुझे कितना चाहने लगे हम? Okay. Please, Maybe please. Maybe I'm not good, but I'm trying. Just try it. दिल का दरिया बह ही गया, इश्क की इबादत बन ही गया, खुद को मुझे तू सौंप दे, मेरी जरूरत तू बन गया. Hello. Yes, sir. Sir, I can start singing. Yeah, you want to sing something? Yeah, sir. Please sing for us. Turn on your camera also. We like to. Sir, my camera is not working at this moment, actually. Okay. Really sorry. मैंने जब देखा था तुझको, रात भी वो याद है मुझको, तारे गिनते गिनते सो गया, दिल मेरा धड़का था कसके, कुछ कहा था तूने हंस के, मैं उसी पल तेरा हो गया, आसमानों पे जो खुदा है उससे मेरी यही दुआ है, चांद हर रोज मैं देखूं तेरे साथ में, आंख उठी मोहब्बत में, अंगड़ाई ली दिल का सौदा हुआ, चांदनी रात में वो तेरी नजरों ने कुछ ऐसा जादू किया, लुट गए हम तो पहली मुलाकात में. Very nice, very good. So, आज ऑलरेडी पता है कि हम कौन सा गाना ब्रीफ अप करने वाले हैं अपने सेशन में? You already know this thing? Yes. Yes, sir. अच्छा, you are already aware. तुझे कितना चाहने लग गया? By Zubin Nautiyal. You are already aware of this. Nice. So, a lot of Zubin Nautiyal. Ishan, just let me know when to start with, right? Till then... participants they are playing or singing. Can you please mute yourself? Yeah, those who are not speaking or not participating for now, please mute yourself. Also, will you have to share the screen or something? I mean, then I'll give you the access. Yes. Aman, you want to sing something for us? No, sir. Then mute yourself. I was just coming. Then mute yourself. Sir, and I'm unmuted. Shah also. Anyone with their instrument? Do anyone has instrument right now? Means maybe keyboard or something, guitar, or want to show us playing some instrument? She was playing some instrument.
सर आई कैन प्ले ऑन कीबोर्ड बट मतलब टाइम लगेगा थोड़ा कैमरा सेट करने में. सेट कर लीजिए, देख लिए नुकसान हो जाएगा. आज जो जो चीजें हम डिस्कस कर रहे हैं फिर साथ साथ कैसे बजा पाओगे आप? मैं तो साथ साथ सॉन्ग चला के. आई डोंट हैव एनी इंस्ट्रूमेंट. ओके ट्राई कर दो. ओके प्रसून, प्रसून जी कह रहे हैं आई हैव अ कीबोर्ड, सो प्रसून जी प्लीज प्ले समथिंग फॉर अस. I think we can start, Ishan. It's a good time to start. Yep, we can start now. People have joined, I believe. Yeah, good to start. Okay. So guys, हम लोग जो song कर रहे हैं, तुझे कितना चाहने लगे हम? Basically, A major scale में आ रही है. ठीक है, तो majorly तो इसमें जो scale के basic chords जो लगने चाहिए, scale के family chords हम कैसे figure out करते हैं, वो आपको सबको मैंने बताया हुआ है. उन्हीं कॉर्ड्स के अंदर से कॉर्ड्स आ रहे हैं, कैसे फिगर आउट करते हैं हम, जैसे कि ये स्केल चल रहा है हमारा, तो अल्टरनेट नोट्स, हर एक नोट से अल्टरनेट नोट्स का ट्रायड बनाते चलते हैं ना. मेजरली कॉर्ड्स इसमें से एक आधा एक्सीडेंटल नोट का यूज हो रहा है, जो स्केल में कई बार कोई बाहर का नोट यूज हो जाता है तो उसको एक्सीडेंटल नोट कहते हैं, पर मेजरली पूरी कॉम्पोजिशन हमारी ए मेजर स्केल में है. तो एक एक करके आई विल प्ले द सॉन्ग एंड आई विल स्टार्ट ब्रीफिंग यू द पार्ट्स की कैसे कैसे पार्ट्स इसके हमारे कीबोर्ड इंस्ट्रूमेंट पे एग्जीक्यूट हो रहे हैं. सो आई विल प्ले द कॉम्पोजिशन अलोंग एंड आई विल शो यू द दिस व्यू. सो द इंट्रो गोज लाइक in the key of AA. तो A major ही chord लगा हुआ है वहाँ पे और notes उसी के notes आ रहे हैं. ठीक है, second phrase कैसे जा रहे हैं? F sharp minor में. If you want to put chord, तो F sharp minor chord put कर सकते हैं और साथ में phrase play करना है तो it's going like. So basically F sharp का power chord play किया मैंने. F sharp का first, fifth, जो भी chord लगाऊंगा उसका majorly first, fifth, जैसे A था तो उसका first and fifth मैंने play किया A, E और इधर से B, C sharp. So, साथ में C sharp के हार्मनी लेते हैं. थर्ड फ्रेज D major. जो कॉर्ड लगा रहे हैं वो D major कॉर्ड लगा सकते हैं. जो फ्रेज साथ साथ प्ले कर सकते हैं, साथ साथ फ्रेज प्ले करेंगे. ये है थर्ड फ्रेज. एंड लास्टली क्या आ रहा है आपका? E suspended two chord. अब ये सस्पेंडेड टू कॉर्ड कैसे निकालते हैं? जैसे कोई भी मेजर कॉर्ड होता है उसमें से जब थर्ड नोट को रिलीज करके और सेकंड नोट ऐड कर लेते हैं तो इट्स कॉल्ड ए सस्पेंडेड टू कॉर्ड. सो ई सस टू मतलब ये ई मेजर होती है, थर्ड नोट छोड़ा उसकी जगह एफ शार्प होल्ड किया, ई सस टू आ गई. इसी के एक वॉइसिंग प्ले करी सेम बी नोट को मैंने, ई सस टू में मेरे ये जो बी नोट है इसको मैंने लोअर ऑक्टेव पे प्ले कर लिया और सेम पूरा का पूरा कॉर्ड एक ऑक्टेव आ गया. सो पूरा फ्रेज कैसे आ रहा है? सॉन्ग के साथ देखते हैं इसी फ्रेज को, सेम फ्रेज को. सेम फ्रेज. वोकल पार्ट आएगा ए मेजर कॉर्ड, एफ शार्प माइनर कॉर्ड, डी मेजर कॉर्ड, ई मेजर कॉर्ड, ए मेजर कॉर्ड, एफ शार्प माइनर कॉर्ड, डी मेजर कॉर्ड, ई मेजर कॉर्ड. सो बेसिकली यहाँ पे जो आ रहा है
A major chord, F sharp minor chord, D major chord, E major chord, same progression repeat हो रहा है. तो अगर इसको जो लोग तो basic chords play कर पा रहे हैं, those are able to play basic chords और advanced chords पे work करना चाहते हैं, तो उसमें मैं इसी same section को play कर रहा हूँ दोबारा से. I'll show you. अब मैंने क्या changes किए. सर आप अपनी वीडियो मिरर कर सकते हैं. क्या चीज? आप अपनी वीडियो को मिरर कर सकते हैं. एक्चुअली हमें राइट का लेफ्ट मिरर कर दूं. ओके ओके, जस्ट अ सेकंड, आप मुझे बता देना एक बार मैं करके दिखाता हूं, आप लोग बता देना. परफेक्ट सर. इज दिस बेटर नाउ? मतलब दिस इज माय राइट साइड फ्लोइंग मींस. या परफेक्ट. दिस इज फाइन नाउ फॉर यू? यस सर. या So, उनके लिए कैसे प्ले करना है वो मैं बता देता हूँ. ये मैंने सस टू कॉर्ड लगाया, ये एफ शार्प 11, डी मेजर 7, सो इस सेक्शन में हुआ क्या, अब यहां पे मैंने ए सस टू कॉर्ड यूज कर लिया जिसमें नोट्स लगे ए बी ई बेसिकली, और ई ही ऑक्टेव से रिपीट है. सो इसमें क्या किया, F sharp 11th chord का voicing है. अब ये F sharp 11th chord कैसा आता है, basically ये हमारा F sharp minor chord है, जिसमें ये मेरा F sharp minor chord है, उसमें 7th note add किया मैंने अपना E note, और 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 स्केल में मुझे 11th note F sharp से जब मैं काउंट करके चल रहा हूँ F sharp को 1 मान के, तो स्केल कैसे जा रहा है 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, सेम ए मेजर स्केल वाले नोट्स में चल रहा हूँ, बट एफ शार्प से. दिस इज द 11th इंटरवल. सो ये इंटरवल, ये 7th है, ये 11th है, और ये एफ शार्प माइनर का इंटरवल है. दिस ए नोट एफ शार्प माइनर कॉर्ड से मिल रहा है, ये एफ शार्प माइनर 7 ई वहां से मिल रहा है, और 11 हो गया ये इंटरवल में. सो ओवरऑल ये जब मैंने इसको एफ शार्प के साथ प्ले किया, एफ शार्प के पावर के साथ, तो 11th का कॉम्बिनेशन बन गया कि एफ शार्प 1 है, ये दिस इज 1, दिस इज योर 11th नोट, एंड दिस इज योर 3rd नोट F sharp minor में, 3rd note, and this is your 7th. ठीक है, so वो लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पे suspended 2 का use कर सकते हैं, यहाँ तक F sharp 11, फिर इस जगह पे D major 7th chord apply कर सकते हैं आप लोग. D major 7th chord को मैंने कैसे apply किया, अब ये रूट से आ रही है मेजर 7 तक. ठीक है, और रूट मैंने यहाँ डी यहाँ पे भी दिया हुआ है, डी यहाँ पे भी दिया हुआ है, डी यहाँ भी मुझे देने की जरूरत नहीं है. तो यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ, 7th के कलर को हाईलाइट कर सकता हूँ. तो डी मेजर 7th का एक वॉइसिंग बन गया, ये एक तरीके का एक है कॉर्ड वही, पर प्रेजेंट करने का तरीका उसका वॉइसिंग अलग हो गया, राइट. एंड देन ई मेजर, ई सस टू एंड बैक टू ई मेजर, ई मेजर E sus 2 back to E major. You can play this section like this. एक बार दोबारा play करके दिखा रहा हूँ. Then we'll move to next section. Thank you.
sharp minor, F sharp minor, E, D minor, and E major. So D major, major seventh भी लगा सकते हैं, D major भी लगा सकते हैं. जिनको advanced chords अभी comfortable नहीं है, जो लोग advanced chords में, वो D major लगा सकते हैं. D major या major seventh. ठीक है, so मेजर, ई मेजर कॉर्ड आ गई, सी शार्प माइनर कॉर्ड, फिर एफ शार्प माइनर कॉर्ड, ई मेजर कॉर्ड एंड बी माइनर कॉर्ड. ये ट्रांजिशन है. सो एफ शार्प, एफ शार्प, एफ शार्प माइनर एंड बी माइनर. एफ शार्प माइनर के बाद ई लगा एंड इट मूव टू बी माइनर. सो B minor. And it ends at E major chord. Excuse me, sir. Yes. This is Anubhav, a user of Front Row. Yeah. Sir, actually, sorry for being late. What? Sir, sorry for being late because I was having my online classes. I am a student actually. So, how can I help you now, means? I missed few parts. So someone from the front row will share you the recording. You can continue from here. I can't repeat the whole section. The first section, only the first section before. So I'll quickly brief the chords once and I'll again come to this section. Otherwise, in details, you can get it through the recordings, right? Sure, sir. This is A major chord, F sharp minor chord, D major 7, E major chord, A major chord, F sharp minor, D major, E major chord, D major chord, E, C sharp minor, F sharp minor, E, B minor, and E. इतना section हमने किया है. So ये जो section था, D major या D major seventh भी लगा सकते हो आप लोग. E major. अभी आप C sharp minor seventh भी लगा सकते हो. फिर F sharp minor. And B minor, है ना? E major chord. पे यहाँ पे आके हम रुक गए. ठीक है? इसके आगे वाले section में चलते हैं. ठीक है? So, sir, एक बार वो B minor वाला part, उसके वो वाला explain कर सकते हैं क्या? आखरी वाला line. B major. मेजर कॉर्ड आया, सी शार्प माइनर एंड एफ शार्प माइनर, ई मेजर एंड बी माइनर. एंड बैक टू योर ई मेजर. कौन से वाले सेक्शन में? इस वाले एफ शार्प माइनर वाले सेक्शन में दिक्कत आ रहा है. क्लियर है? और इसको ऐसे ऐसे भी एकॉम्पनीमेंट कर सकते हैं सर. तो ये सेक्शन में
B minor, E major, D major, E, F sharp minor, and back to E. So E major, फिर D major, E major, and F sharp minor, and back to E major. अब यहाँ पे जब B minor लग रहा है, what I'm doing, मैं B minor को descending में B minor seventh, जिसके notes हैं मेरे B, D, F sharp, A, so उनको descending order में, then chord is going to E major, तो उसमें मैंने क्या किया, चार notes play किए as a counter melody, filler as a filler, and E sus 4 and back to E major. अब E sus 4 में क्या notes है, E A B. ये बेसिकली क्या, आप लोग E major chord पे भी रुक सकते हो, पर मैं उसी chord को और expand कर रहा हूँ, मतलब I can stay on the E major, देख लीजिए, ये देखो, ये देखो B minor, I can stay on E major and D major, but इसी को दूसरे तरीके से कैसे play कर सकते हैं इसी section को, so मैंने क्या किया accompaniment के लिए E sus 4 लगाया back to E major, फिर तुझे कितना पे D major 7th, E major and F sharp minor 11th, वही same 11th अभी सिखाया था मैंने कैसे हम play करते हैं, ये 11th note क्यों होगा, ये 1 है, तो ये 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11th, this will be your 11th note, so ये note add हुआ, ये 3rd का note है minor का, this is your minor का, minor 3rd note, chord का minor note है, है ना, and this is your 7th, so and back to E major, so देख सकते हैं एक बार दोबारा से voicings को, इस सेक्शन में कॉर्ड कैसे चल रहे हैं, ये जो सेक्शन आ रहा है आपका, इसके कॉर्ड कैसे चल रहे हैं, बेसिकली डी बेसिकली आपका 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. सो फर्स्ट पे पार्टीशन कैसा आ रहा है, 1 2 3 एंड 4 पे कॉर्ड चेंज, एंड अगेन जो नेक्स्ट साइकिल आ रहा है उसमें क्या आ रहा है, 1 2 3 4 पे इन काउंट्स पे कॉर्ड चेंज, अगेन जो थर्ड साइकिल आ रहा है उसमें फिर 1 2 3 एंड फोर्थ काउंट पे कॉर्ड चेंज, इंटरवल्स याद करने पड़ेंगे कैसे हमारा कॉर्ड चेंज हो रहा है, देखो एक बार मैं साथ साथ सॉन्ग के साथ प्ले करके बताता हूँ आपको ये सेक्शन, One, two, three, four, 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 one, two, three, four. तो ये कॉर्ड क्या है, डी टू थ्री ई, फोर पे ई, सो वन टू थ्री फोर, वन टू थ्री फोर, मतलब एफ शार्प एंड सी शार्प माइनर, सो वन टू थ्री फोर, वन एफ शार्प माइनर थ्री फोर, हाफ ऑफ पे वन टू थ्री फोर,
फिर नेक्स्ट साइकिल इज सिमिलर लाइक योर फोर साइकिल 1 2 3 4 1 2 3 4 ये पूरा साइकिल बनता है. हमारी मेलोडी लाइन क्या चल रही है वो 3 और 4 के गैप पे चल रही है हमेशा. मतलब 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 ये 4 और 1 पे मूव हो रही है. पर कॉर्ड साइकिल ऐसा नहीं है. सो कॉर्ड साइकिल क्या चल रहा है आपने देखा भाई 1 2 3 1 2 3 4 1 इसका 4 यहां पे पहले चेंज हो रहा है कॉर्ड हमारा 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ऐसे है साइकिल. यू कैन यूज गिटार पैच फॉर दिस मींस इफ यू वांट टू प्ले लाइक live scenes, live band scenes, when I'm going through this song, generally distortion features, and I play on keyboards, because guitarist तो इस part को play कर रहा था. So guitarist इस part को execute कर रहा होता है. So this is how iska jo ye section hai proper. Right, same section D C sharp minor pehle aa chuka section F sharp minor B. ye section pehle bhi aaya tha same section aa gaya ye chord repeat kar deta hu section ke. C sharp minor, F sharp, E, B, E, B minor, E major, D, E, F sharp, E, B minor, and this is E. अब इसके बीच में एक सेक्शन आता है बड़ा सुंदर सा सेक्शन है. इट कम्स लाइक D, E, and A. D, E, back to A. D, and back to A. D, E, A का cycle चल रहा है throughout music. इवॉल्व कर सकते हैं आगे. सो ये सेक्शन देख लेते हैं सॉन्ग के साथ. अब
talking about this para. So A major chord. अब इस सेक्शन में इसमें कॉर्ड लग रहा है बेसिकली ई मेजर, पर खास बात यह है कि लेफ्ट में जी शार्प नोट जा रहा है उसका थर्ड बेस पे, मतलब हमारे ई जी शार्प बी, दैट मेक्स योर ई मेजर कॉर्ड. सो मिडिल नोट क्या है, जी शार्प. तो थर्ड बेस ये हमारा 1 3 5 से हमारा कॉर्ड बनता है. तो जो जो थर्ड नोट है, ये जो मिडिल नोट है 1 3 एंड 5, तो थर्ड नोट जो है इस पे बेस है. सो बेस ए से बेसिकली क्या हुआ, ए मेजर कॉर्ड लगा मेरा, major chord with your bass of G sharp, है ना? This is your second chord. फिर third chord का क्या, आपका F sharp minor 7 ले सकते हो, 11 ले सकते हो, your call. मतलब जो जितना play कर पा रहे हो अपने level पे, जो सिर्फ minor play कर पा रहे हो minor play कर लो आप. जो 7th play करना जानते हो 7th लगा लो, जो 11th play कर सकते हैं voicings play 11th voicing. Then C sharp minor, then D major. C sharp minor आ गया उसके बाद, उसके D major and your F diminish in the last. अब ये F diminish basically आपका G sharp diminish आता है ना, उसी का sequel निकलता है, वो F तक एक basically root F create कर रहा है. Diminish का sequence वही जा रहा है, so F तक जा रहा है F base के साथ. Last chord, so A major chord. अब ये E major chord है basically, अगर आप देख सकते हैं G sharp, E G sharp मैं बजा रहा हूँ, तो basically E G sharp B notes के अंदर से ही E को with G sharp base execute किया मैंने. F sharp minor, C sharp minor, D. This is your F diminished chord. जिसमें नोट्स मैंने कर लिए हैं, यहां से रूट से F लिया है. यहां पे मेरे राइट हैंड नोट्स में क्या जा रहा है, G sharp, B, D, F. F तक जा रही है, F से लेके पूरा F तक की पूरी वॉइसिंग जाएगी. ठीक है, एक बार सॉन्ग के साथ प्ले करता हूँ और इसके बाद फिर वही प्रीवियस सेक्शन रिपीट होके आ जाएगा. एक बार प्ले करके दिखा रहा हूँ सॉन्ग के साथ ही और सेक्शन. A major, E major with G sharp bass, F sharp minor chord, C sharp minor chord, and F diminished. सेम पार्ट्स रिपीट हो रहे हैं सॉन्ग में. सो ये बेसिक सेक्शंस हैं सॉन्ग के, जो कॉर्ड्स लग रहे हैं. मैंने अपनी तरफ से आपको ब्रीफ अप किया है इसमें क्या क्या कॉर्ड्स लग रहे हैं. किसी को कोई भी डाउट्स हो सॉन्ग से रिलेटेड या कहीं से भी, सो आप लोग अपने क्वेश्चंस वन बाय वन, यू कैन अनम्यूट योर सेल्फ एंड यू कैन आस्क मी द थिंग्स इफ व्हाटएवर यू वांट टू आस्क. या सर, इसकी मेलोडी कैसे कंपोज हुई होगी सर? इसकी पहले मेलेडी ही कंपोज हुई होगी डेफिनेटली. कोई स्केल एक चूज किया होगा दिमाग में, उस लिरिक्स के साथ वर्क कर रहे होंगे कि क्या क्या कॉम्बिनेशन बन सकता है, क्या कॉम्बिनेशन बन सकता है. एवरीथिंग इज क्रिएटेड इन म्यूजिक, इज ऑलवेज क्रिएटेड इन योर माइंड एंड इंस्ट्रूमेंट इज इंस्ट्रूमेंट और वोकल इज लाइक द मींस टू एग्जीक्यूट इट. वट एवर यू थिंक इन योर माइंड, यू हैव टू एग्जीक्यूट इट थ्रू योर मे बी वोकल और थ्रू योर इंस्ट्रूमेंट. सो एवरीथिंग यू हैव टू क्रिएट इन योर माइंड. मतलब द composition is a creation and that has to be created in your mind somewhere, means you have to keep thinking about the lyrics and kuch na kuch jisko gungunane ki koshish karni padegi and then you will reach the right thing jo ekdam aapko ekdam appropriate lagegi, khud ko feel de jayegi are ha this is what fits the best to my composition, this is the thing best suits to my composition. Kyunki composer hi sochta hai ki kya emotion meko isse batana hai. Main kya composition is like
एक आर्टिस्ट का, एक एक क्रिएटर का एक इमोशन ही तो है कि वो अपनी एक बात बताना चाह रहा है थ्रू हिज क्रिएशन. सो एग्जैक्टली क्या सेंटीमेंट जुड़ा है उसके साथ, वो किस सेंटीमेंट के साथ आप उसे क्रिएट कर रहे हो, किस इमोशन के साथ क्रिएट कर रहे हो, वो कंपोजर ही जानता है. और जब वो, और वो कंपोजर सक्सेसफुल तब होता है जब उसकी क्रिएशन ऑडियंस को भी, उसके उसके जुड़ने वाले ऑडियंस को, उसके प्रोडक्ट से जुड़ने वाले ऑडियंस को भी वही इमोशन फील दे देती है. तो एग्जैक्टली वो कौन सा इमोशन है जिसको, जिसके अराउंड यू आर बिल्डिंग योर कंपोजिशन और उसको और स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग वैल्यूज देते रहना, तो वो यू हैव टू कीप थिंकिंग अराउंड इट एंड धीरे धीरे जन्म लेती है. सर जब मैं मेलोडी बनाता हूँ तब मेरे को पता नहीं चलता सर कभी कभी कि कितने आगे तक, मतलब इसको बनाना है, कब रुकना है, इसके आगे क्या आएगा ऐसा. कितना टाइम हो गया आपको ऑलरेडी म्यूजिक स्टडी करते हुए? म्यूजिक 1 ईयर सर. 1 ईयर अभी बहुत कम है, अभी थोड़ा सा कॉम्पोजिशंस और स्टडी करो. मींस कवर लॉट ऑफ कॉम्पोजिशंस, मतलब देखो कोई भी बड़े से बड़ा आर्टिस्ट यू कैन पिक अप, बड़े से बड़ा आर्टिस्ट. सो डोंट थिंक कि उसने पहले दिन ही आज अपना गाना बना के और निकाल दिया. सो इट टुक ईयर्स फॉर हिम ऑल्सो टू लाइक कवर. उन्होंने भी बहुत सारे आर्टिस्ट के सॉन्ग्स कवर किए होंगे, बहुत सारी मेलेडीज कवर की होंगी, बहुत सारी कॉम्पोजिशंस कवर की होंगी, टू अंडरस्टैंड द कॉम्पोजिशन एस्पेक्ट, कि कॉम्पोजर बोलना क्या चाह रहे हैं, कैसे वो अपने आपको एक्सप्रेस करता है, कैसे क्या क्या हो क्या रहा है कॉम्पोजिशन, कैसे एक स्केल के अराउंड चल रही है, कैसे उसके थ्रू इमोशंस निकल रहे हैं और कैसे हो रहा है वो सब. सो वो लॉट ऑफ स्टडी इज रिक्वायर्ड बिहाइंड इट. मतलब यू हैव टू कीप स्टडिंग, कीप ऑब्जर्वेटिंग, मतलब ऑब्जर्व करते रहो हर टाइप का कॉम्पोजिशन. यू हैव टू स्टडी लाइक थाउजेंड्स काइंड different type of compositions और उनके arrangements की कैसे composer ने उसमें क्या क्या work करके कैसे emotions दिखाए हैं. So जब आप खुद बहुत सारी library अपनी build up कर लोगे, you will play lot of songs yourself. जब बहुत बहुत चीजें कर लोगे तो धीरे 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 you will start connecting to it. And छोटे छोटे phrases में compose करना चाहिए. Compose कभी भी इकट्ठे बहुत बड़ी composition नहीं करनी चाहिए. Likewise जैसे कि सपोज इन की ऑफ सी माइनर, सपोज मैं एक एग्जाम्पल के तौर पर एक रैंडम एग्जाम्पल ले लेता हूँ. सपोज दिस इज सी माइनर स्केल, ठीक है. तो मेरा माइंड कुछ इस स्केल से जुड़ा हुआ है, बहुत देर से अंदर से कुछ चल रहा है. इफ आई वॉन्ट टू कंपोज समथिंग इन दिस, सो पहले मैंने बेसिक कॉर्ड्स लिख किए दो, ज्यादा बड़ा बड़ा काम नहीं करना, छोटा छोटा दो दो फ्रेजेस. क्या क्या सिलेक्ट किया? सी माइनर एंड जी माइनर. अब इनके बिल्ड व्हाट कैन आई बिल्ड अराउंड, एक छोटा सा फ्रेज जो कि बहुत अट्रैक्टिव हो. है ना, छोटा सा ही फ्रेज बनाया मैंने दो कॉर्ड के अंदर सिर्फ. अभी तक मैंने आगे बढ़ा ही नहीं हूं, ना मैंने कॉर्ड सिलेक्शन में आगे बढ़ाऊ ना अभी फ्रेज में, सिर्फ दो हल्का सा मैंने पहले कॉर्ड लिख के सी माइनर स्केल से लिख के, सबसे पहले मैंने स्केल उसमें से दो कॉर्ड लिख के पहले. अब इसके अंदर फ्रेज डिजाइन करना है, है ना, छोटा सा पर अट्रैक्टिव सा फ्रेज, छोटा सा. अब इसके साथ अगले कौन से क्वार्ट में जाऊंगा तो भी उतना ही अट्रैक्टिव फ्रेज इससे जुड़ता हुआ जाना चाहिए. सो बहुत छोटे छोटे फ्रेजेस कंपोज करने हैं. ये नहीं कि मैंने ये स्केल सेलेक्ट कर लिया अब मैं इसमें कंपोज करूंगा तो मैं इसमें भागे जा रहा हूं, ना ना, ना, ना उसमें ऐसे नहीं भागते. मतलब किसी कभी भी कंपोज बड़े बड़े सेक्शंस नहीं किए जाते, छोटा छोटे पे. कभी प्रिसाइज वर्क देखना, कभी भी बिल्कुल बिल्कुल छोटी छोटी कारीगरी का काम जब हो रहा होता है ना, वो छोटे छोटे एरियाज के ऊपर ही होता है. हमेशा ध्यान रखना, बारीक काम छोटे छोटे एरियाज को सिलेक्ट करके किया जाता है हमेशा. खूबसूरत काम छोटे छोटे एरियाज पे किया जाता है, इकट्ठे बड़े बड़े तो बाद में छोटे छोटे बहुत सारे खूबसूरत जोड़ोगे मोती तो वो पूरी एक माला बन जाएगी सुंदर सी. तो ऐसे करना होता है. तो सर ये जो लीड नोट्स है वो कैसे किए जाते हैं सर? क्रिएटिविटी लीड नोट्स, ये जो मतलब लेफ्ट हैंड से तो कॉर्ड ये कंपोज कैसे करते हैं, कंपोज कैसे करते हैं या निकाल कवर को कैसे निकालते हैं, दो अलग अलग चीजें हैं. व्हाट आर व्हाट एस्पेक्ट यू टॉकिंग अबाउट? आपने दो कॉर्ड्स बजाई पर राइट हैंड से कोई नोट्स बजा रहे थे आप. हाँ, तो बेसिकली वही उसी स्केल में हूँ मैं. देखो इसी स्केल के अंदर से मुझे कुछ ऐसे नोट्स ढूंढने थे जो कि इसको कनेक्ट करें, या हो सकता है मेरे दिमाग में पहले फ्रेज आ जाए, जैसे कि सी माइनर स्केल में पहले फ्रेज आ गया. अब मैंने देखा ये जी पे लैंड कर रहा है, ठीक है, ये मेरा जी नोट पे लैंड हो रहा है, ठीक है. अब जी लैंड, जी पे लैंड होने के लिए मुझे कौन कौन से कॉर्ड मिल सकते हैं सेम स्केल के अंदर से? सी माइनर में कौन कौन से कॉर्ड लगते हैं? ये सारे कॉर्ड लगते हैं सी माइनर स्केल के अंदर, ठीक है. तो इसके अंदर से जी आता है इसमें,
जी आता है डी शार्प मेजर में और जी आता है जी माइनर में, तीन कॉर्ड में मुझे जी दिख रहा है। सी माइनर में मुझे डी शार्प मेजर में, ये रहा मेरा जी नोट, और मेरा जी माइनर में ये रहा मेरा जी नोट, तो इन तीन कॉर्ड में मुझे जी दिख रहा है। सो आई कैन पुट एनी ऑफ थ्री, देखो मैं सी माइनर पे रहा, सेकंड ऑप्शन डी शार्प मेजर लगाया मैंने इस बार, इस बार डी शार्प मेजर शिफ्ट किया, थर्ड ऑप्शन, थर्ड जी माइनर ऑप्शन, देखो तीनों में अलग अलग कलर्स है। तो ये बेसिकली स्केल में रह के आई कैन थिंक ऑफ सम अदर फ्रेज ऑल्सो, डिपेंड्स ऑन अस, नया फ्रेज बन गया उसी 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 कॉर्ड के अंदर रह के, है ना। ये नया फ्रेज आगे देखो, है ना, कॉर्ड चेंज करके देख लिया उसी को, देखो जी माइनर की। वॉइसिंग्स क्या होती हैं? वॉइसिंग्स होती है कि एक ही कॉर्ड के कलर्स, एक ही कॉर्ड, देखो अब एक कॉर्ड की मैं बात करूं, डी मेजर कॉर्ड या सी मेजर कॉर्ड, तो सी मेजर कॉर्ड तो ये सी मेजर, सी मेजर, सी मेजर, सी मेजर, सी मेजर, ये सारे सी मेजर है ना। पर इसको और कैसे एग्जीक्यूट कर सकता हूं मैं इसी सी मेजर को, कि ये सी मेजर भी रहे और इसका एक अलग सा कलर बन जाए और अलग डिफरेंस नहीं पड़ जाए और नॉर्मली सी मेजर से। मैंने क्या किया कि यहाँ पे मैंने इसको थर्ड इन्वर्जन से प्ले कर दिया विद द बेस ऑफ थर्ड, दिस इज आल्सो माय सी मेजर कॉर्ड, पर क्या इस समय सी मेजर कॉर्ड जैसे नहीं पड़ रहा है, ये उसका वॉइसिंग है। अब कैसे किया मैंने, ये सी ई जी नोट्स वही लगे हुए हैं और बेस मेरा ई पे है, थर्ड बेस, दिस इज माय ई नोट। आप लोगों को स्ट्रेट व्यू मिल रही है या मिरर व्यू मिल रहा है, एक मेरा क्वेश्चन है ये सबसे। मेरे यहाँ मिरर व्यू आ रहा है, I don't know why, but it's fine for me, it's okay, अगर आप लोगों के लिए क्लियर है तो it's fine for me, clear है sir, so this is my E note, yeah, and ये भी C major chord है in the first inversion, मतलब है तो C E G notes, पर ये इससे और बहुत अलग है, इसका sound हमेशा ऐसे ही प्ले कर सकता हूँ क्या हर जगह? इसके अलावा क्या ऑप्शन है? अब जैसे मैंने एक एक तरीका यूज किया विच इज नॉट द रूट पोजीशन, मैंने क्या किया इधर से मैंने लिया 1 5 8, ठीक है 1 5 और 1 अगेन, अब मेरे को दोबारा यहाँ 1 नहीं लेना, मेरे को तो मेजर सेवंथ हाईलाइट करना है ना, सो ये इधर मेजर सेवंथ नोट, थर्ड नहीं है इधर, देखो थर्ड है इधर नहीं है, थर्ड नहीं है ना इधर, क्योंकि थर्ड फ्रीक्वेंसी बहुत हैवी, थर्ड इधर जोड़ा मैंने एंड मेजर सेवंथ अगेन जोड़ दिया। अब ये डी मेजर सेवंथ कॉर्ड है, नोट्स डी मेजर सेवंथ के हैं, बट दिस इज नॉट आपको क्या लगता है एक यही तरीका हो सकता है? और कोई तरीका नहीं निकल सकता डी मेजर सेवंथ को बजाने के लिए मेरे लिए? आई कैन प्ले इट लाइक दिस इज ऑल्सो वॉइसिंग फॉर डी मेजर सेवंथ कॉर्ड, ये फिफ्थ मेजर सेवंथ एंड थर्ड, बट थर्ड ऑन द टॉप है यहाँ पे, also D major 7th, है ना? How to एक ही कॉर्ड को बजाने के कई कई तरीके हैं, वो उसकी वॉइसिंग्स हैं अलग-अलग तरीके, including your inversion, inversion is also kind of voicing to a chord. Sir, okay. Sir, ये कैसे decide करते हैं कि मतलब 11th use करें या 13th? I mean, how to fill a chord? हाँ, तो ये इसके लिए तो ये है कि उस कॉर्ड का साउंड कैसा होता है, मतलब एक कॉर्ड कैसा साउंड करता है ये जानना बहुत जरूरी है। मतलब जैसे कि मेरा माइनर 6 मेजर 7th है ना, और डिमिनिश ऑगमेंटेड, हर एक कॉर्ड का अलग कलर है ना, कलर एक जैसे तो नहीं है ना, तो जब आपके माइंड में जब हर एक कॉर्ड के कलर्स होंगे ना कि वो कॉर्ड कैसा साउंड करता है, तब आप उसको लगा पाओगे कि नहीं यहाँ पे तो ये कलर, आपका ईयर आपको खुद बताएगा कि नहीं यहाँ पे तो ये कलर लगना चाहिए, यहाँ पे इसका फील है। Chords is it is proportional to excuse me sir the melody right? हाँ, chord is totally proportional to your melody. Chord is like providing harmony to your melody.
जो आपकी मेलेडी जो उसको हार्मोनाइज बेसिकली उसको हार्मनी हार्मनी दे रही है उसको सपोर्ट दे रही है उसको एकॉम्पैनीमेंट दे रही है देयर आर टू मेनी माइक्स अनम्यूटेड प्लीज वन बाय वन आई रिक्वेस्ट यू ऑल टू म्यूट फर्स्ट ऑफ ऑल म्यूट म्यूट योरसेल्फ एवरीवन एंड वन बाय वन आई विल आंसर ऑल योर क्वेरीज नो इश्यूज यस सर आई एम हैविंग अ डाउट दैट हाउ टू पुट विब्राटो इन अ मींस वोकल इन समथिंग For that, some vocal instructor means some vocal coach might guide you in a better way. I can't sing at all. I'm totally gone with my throat means I can't sing at all. I can't tell you the vocal techniques. I can tell you the keyboard techniques. I can tell you techniques over my instrument, but I can't tell you over means in the vocal. Okay, sir. And you can modulate, modulate. I can do it through my pitch bender. Okay. Is there a rule? A rule for chords? Like when we are playing only one particular note, for example, C E G of C major, I'm trying to play only G. And is there a rule for selecting chords when we play Yes. I have already briefed all these things in my previous sessions. We have already covered these basic things in my previous sessions. I have already told, but still I'll brief it again for you. Means, it's like for any scale. Like this is a C major scale. So now to get the family chords for C major scales means family chord means the chords which will support any kind of composition going in this particular scale in the C major scale. How you'll get that? So what you're supposed to do is like you have to make the triads of alternate notes, triad of the alternate notes starting from each of the note of the scale means from the first note. This is my scale. From the first note, triad of alternate note is going to give me one chord. Now, which is the second note for the scale D. I'll do the same thing from the D. I'll do the same thing from E. This is the third triad, fourth triad as F major chord, fifth triad, sixth triad, seventh triad, and back to one. So these seven chords will be used. The basic chords. No, my question is a little bit different. Yeah. I understand the chords which are available in one particular scale. Okay. But when I am playing a progression, right? Right. I'm trying something starting from G. Okay. Whereas I cannot play F there. Means C. If you're starting anything, if you're in key of C and you're starting from the G note. So let's see in family of this chords or from the C major scale, you get G note in which chord? You get G in your C major chord. D minor chord doesn't have your G note. This chord has your G note. E minor can be used. This chord F can't be used for now because it doesn't have a G note in it. G major chord can be used. Yes, it has a G note in it. This chord can't be used. So you decide the chords means with this method. Got it. In the basic sense. Excuse me, sir. But yes, if I have to apply the F major chord means F chord over your G note. Yes, I can apply that also. It means if it's in the feel. So rule is again up to some limit. But at the end, feel rules in the music. So if anything is coming apart from rule and but giving its feel, it's in the feel. Yes, it's right. You can break the rules here. So I can definitely. It's fine. Sounding fine to me. Anna? So basically, music mein feel bahut important hai. फील तो रूलर है आप कितनी स्पीड में बजा लो स्पीड तो कभी भी काम नहीं आती कितनी स्पीड में बजाओ उसमें फील नहीं आ रहा कोई नहीं सुनेगा आपको आप दो नोट बजा दो जिसमें फील आ जाए लोग खड़े होकर सुनने लग जाएंगे फील तो रूल सर मतलब 10 चीजें करने की जरूरत नहीं है अगर आप एक चीज भी ढंग से कर लेते हो लेकिन सही से जरा यस दैट इज सो इम्पोर्टेंट यही बेस है यही की रूल है कि छोटा काम करो पर उसे मजबूत करो डोंट डू बिग थिंग्स मतलब ये तो वो सबने पता है ना वो क्या कहते हैं डिवाइड एंड रूल वो क्यों कहते हैं छोटी छोटी चीजों पे विन जीतना आसान होता है बड़ी चीजों को जीतने से अच्छा छोटी छोटी चीजों को जीतो छोटी छोटी चीजें मजबूत करो बड़ी चीजें अपने आप मजबूत हो जाएंगी अपने आप Sir, why don't you use a MIDI visualizer along with this video? Yeah, what? You can use a MIDI visualizer जो आप कीबोर्ड पे बजा रहे हैं बहुत बारी कैमरा में ढंग से दिखता नहीं है तो विजुलाइज करने के लिए मे बी यू कैन एड अ स्क्रीन शेयर ऑफ द जो आपके कीज बज रहे हैं
तो उसका मिडी शेयर कैसे किसके थ्रू मैं कर सकता हूं? इज इट एनी काइंड ऑफ एक सिंथेसिया करके सॉफ्टवेयर का मुझे पता है, बाकी और भी बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स हैं। तो सिंथेसिया इज अवेलेबल फॉर मैक, मैकबुक अवेलेबल। सी म्यूजिक इज अ सॉफ्टवेयर दैट व्हिच सी म्यूजिक। सी म्यूजिक या I'll just try for it if I can get it, if I am able. So do you teach Logic X Pro? I don't teach Logic X Pro. I work on Logic, but I am not too much friendly with my DAW. Means what I mostly do while recording, मैं ज़्यादातर wave triggers record करता हूँ. I mostly program my patches here. यहाँ पे अपने जो भी patch मुझे trigger करना है, I program it here and I then trigger it to like a wave. So this is my main instrument, and Logic is like just for recording and basic editing things. And which one? Yeah, which one will you suggest? One by one, I am hearing. Sir, yes. Sir, इसमें ना accompaniment के लिए हम लोग जब accompaniment करते हैं, तो जैसे मैंने middle octave पे गाना मेरा compose किया हुआ है, या कोई भी गाना किसी का कंपोज किया है, तो मेरे को उसकी accompaniment करनी है. अब उसके लिए मैं chords की जो voicing select करूँगा. So ideally वो कहाँ पे होना चाहिए? लेफ्ट मेरा बेस बजा रहा है, वो बेस ऑक्टेव पे चला गया. अब इसके बाद में मेरे लिए वॉइसिंग कैसी होनी चाहिए? जैसे टेक एन एग्जांपल, अगर मैं C5 नोट पे मेरा होल्ड कर रहा हूँ, किसी सुर को पकड़ रहा हूँ C5 को, तो अभी मेरी वॉइसिंग C5 से ऊपर अगर जा रही है राइट से, तो वो मेरे को कैसे बताएगी? आई एम अ वेरी बिगिनर काइंड ऑफ अ पर्सन, तो जिसको बेसिकली क्या होता है, सुर जितना सुनता है थोड़ा सा बस वो बजा के जो सुन रहा है, तो मेरा आइडिया ये है अभी थोड़ी सी कॉर्ड बजती रहे और मेरे को सुनता रहे, तो उसके लिए क्या करना चाहिए? नहीं, accompaniment के लिए देखो क्या होता है, सबसे पहले तो accompaniment, if you are very beginner, तो सबसे पहले तो I'll suggest you to study, मतलब observe different गानों के arrangements, whatever music you listen to arrangements, complete arrangements, जो जो layers आप सुन पा रहे हो. अब इसमें होता क्या है, इट्स नॉट लाइक कि अगर आपका कॉम्पोजिशन आपने मिडिल लेयर में किया है, आपने मिडिल ऑक्टेव में अपना कॉम्पोजिशन आप मिडिल ऑक्टेव में रहकर आप कर रहे हो, तो डेफिनेटली मिडिल ऑक्टेव को भी सपोर्ट करने के लिए कुछ तो चाहिए. और आपका अरेंजमेंट सिर्फ मिडिल ऑक्टेव में भी नहीं रह सकता, आपको हायर फ्रीक्वेंसीज को सपोर्ट करने के लिए कुछ ना कुछ चाहिए, कि कुछ आप मिडिल ऑक्टेव में हो बट कुछ ना कुछ हायर फ्रीक्वेंसी बज रही है, तो कंप्लीट मतलब कंप्लीट स्पेक्ट्रम को कवर करना है आपको, बेस से लेके मिड सेक्शन लेके हाई सेक्शन तक कंप्लीट स्पेक्ट्रम कवर करना है. अगर आपके सॉन्ग में हाईज नहीं है तो भी वो बहुत डल सा लगेगा, वो हाईज ही उसको अच्छा. तो मेरे को ना एक्चुअली बेसिक मैंने कैसे शुरू किया था, सर मैंने बेसिक शुरू किया था, जैसे जगजीत जी का गाना है कोई, तो जगजीत सिंह जी का जो गाना है वो जैसे वो एक ही स्केल पे, होठों से छू लो तुम, जैसे मैंने स्टार्ट किया, सो वो एक ही स्केल पे जैसे ई पे स्टार्ट होता है एंड इट गोज टू जस्ट सी, अपर सी, दैट्स इट. बीच में नीचे डी शार्प लग जाएगा और फिर ऊपर सी शार्प लगेगा, इतनी सी वो पैटर्न पे वो चलता है, ठीक है. तो अभी क्या है, उसके साथ जैसे मैं मतलब कॉर्ड बजा के उसको सुन के चलने की कोशिश करता हूँ ना, क्योंकि बेसिक है तो वो स्टार्टिंग इजी सॉन्ग है, तो मैं उसको चलाने की कोशिश करता हूँ, तो मेरी आवाज तो ठीक निकलती है उस पर, पर वो क्या होता है, एक थोड़ा सा जैसे फील लेने के लिए, जैसे भी आपने अरेंजमेंट किया अकॉम्पेनमेंट बड़ा अच्छे से किया, अब मेरे लिए कुछ थोड़े से टिप्स दे दो, ताकि मैं थोड़ा सा कुछ नहीं, बेसिक कॉर्ड्स को, अगर बहुत बहुत बिगनर हो तो बेसिक कॉम्प करो से. बेसिक कॉर्ड्स को करो. तो बेसिक है कंपोनेंट, तो आप ही देखो, अब उसको फिलर को मैंने हायर ऑक्टेव पे प्ले करके आ गया, अब यार सर जी मैंने पता क्या कर रहा हूँ, मैं गाना गा रहा हूँ साथ में और इसके साथ में मेरे को बजाना है, सो मतलब मैं लीड तो बजाऊंगा नहीं राइट साइड से, अब आई कांट सिंग एंड टेल यू बट यू कैन इमेजिन इट, लाइक मैं बोल देता, मैं गा लेता हूं थोड़ा सा, देयर विल बी लेटेंसी इन आवर सेक्शंस, बट ओके बट आई विल गिव यू जस्ट लाइक अ पिक, यू कैन हम इन योर माइंड. है ना, दिस वे सिंपल वही कॉर्ड को कॉम्प कर रहा हूं, 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 अभी पहले अपना ग्रिप क्लियर करो,
ठीक है ओके पहले बेसिक कॉर्ड्स को ग्रिप क्लियर करो फिर मूवमेंट आएगी यू कैन ट्राई इट लाइक एक्सपेरिमेंट कर सकते हो जो मैं यहाँ पे प्ले कर रहा हूँ को मैं एक्सपेरिमेंट है ना इन सर वन साउंड रिलेटेड थैंक यू एक्सक्यूज मी सर यस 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 सर आई हैव टू क्वेश्चन सर या डू आस्क पूछिए सर दो फर्स्ट मेरा पहला सवाल ये है कि जो तुझे कितना चाहिए और हम अब जो बजा रहे थे हाँ. जो गाने का डेमोन्स्ट्रेशन दे रहे थे आप वहां पे अंतरा जो है ला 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 वहां पे एफ शार्प माइनर 11 भी कहे थे आपने 11 प्रोड्यूस किए थे एक तो आप उस जगह में हम एफ शार्प डोमिनेंट 11 भी यूज कर सकते हैं क्या डोमिनेंट 11 कैसे यूज कर रहे हो मतलब डोमिनेंट समझा नहीं मैं आपका डोमिनेंट को यहाँ पे इस टर्म को यूज रिलेट करने का मतलब मैं समझा नहीं डोमिनेंट 11th में आपका नोट टेल मी द नोट के जगह टेल मी द डोमिनेंट 7th रहेगा उसके साथ 11th नोट रहेगा एफ शार्प डोमिनेंट 7 मतलब दिस कॉर्ड यू मीन टू से या विद एन 11th नोट फोर्थ नोट मींस दिस कॉर्ड यस सर हां वही वाला नहीं दिस वोंट सूट क्योंकि दिस इज द मेलोडी नोट नहीं मेलोडी नोट्स ये जा रहे हैं ना देखो अब इसकी जगह आप ये लगा दोगे और मेलोडी नोट यहाँ जा रहा है आप यहाँ लगा रहे हो सिर्फ कैसे लगा सकते हो जाएगा पूरा बिल्कुल ही हो जाएगा तो अंडरस्टैंडेबल ये तो बेसिक सी वो बात है माइनर 11th आप कैसे यूज किए थे वो जरा बता सकते हैं थोड़ा F sharp minor 11th देखो ये तो F sharp minor chord है ठीक है ये F sharp minor chord है हाँ सर ठीक है तो यहाँ से 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 है ना यस सर और 7th कौन सा होता है ये नोट 1 2 3 4 5 6 7 सो मैंने 7 3 थर्ड हो गया माइनर का थर्ड और 11 यहाँ से यूज कर लिया और ये 7th को रिपीट कर लिया और आपका 1/5 बेसिकली यहाँ पे यूज कर लिया 1/5 सो 1 ये देखो अगर देखो तो F sharp minor ये होती है कॉर्ड और ये माइनर 7 होती है लेफ्ट हैंड देख पा रहे हो मेरा मैं पा रहा हूँ सर पा रहा हूँ हाँ तो इधर देखो ये F sharp ये A को मैंने पकड़ लिया यहाँ पे ये जो A नोट आना था यहाँ पे नेक्स्ट कॉर्ड F sharp minor A नोट यहाँ आ गया C sharp आ गया ये 7th नोट यहाँ आ गया 11th 7th हाँ सर वन मोर थिंग जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड क्वेश्चन हाँ जी बोलिए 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 प्लीज कम मेरा सेकंड क्वेश्चन ये है कि आप जो फील के बारे में बात कर रहे थे सर अब जो मास्टर फील मास्टर करने के बाद हम कीबोर्ड में बजाने में फील कैसे लाएंगे सर वो कैसे ला सकते हैं हम प्रैक्टिस कर करके द मोर यू विल प्रैक्टिस द मोर डायनामिक्स यू विल डेवलप कि कितने की को कितने सॉफ्टली कितने प्रेशर से कैसे उसको प्ले करना है आप रिदम के साथ क्या क्या है कैसे कैसे एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं आप वॉइसिंग्स के साथ कैसे कैसे एक ही कॉर्ड को प्रेजेंट करने के जैसे अलग अलग तरीके सो ये बहुत सारी एलिमेंट्स को मिला के आपको प्रॉपर स्टेडीली टाइमिंग में चलने आना चाहिए है ना नोट्स में राइट हैंड के साथ मेलेडी के साथ क्या क्या नोट्स आप ड्यूएट या ट्रायड्स आप कंबाइन कर सकते हैं है ना जैसे कि सर समझा नहीं सर आप जरा रिपीट कर सकते हो अब यहाँ पे मैं ड्यूएट नोट्स को यूज कर रहा हूँ मेलेडी को और सुंदर करने के लिए आई कैन प्ले बट मैंने ई की हार्मनी यूज कर ली थोड़ा सा उसे सुंदर करने के लिए अच्छा तो आप हार्मनीज यूज करेंगे वॉइसिंग्स यूज करेंगे डायनामिक्स आपके जो होते हैं दैट आल्सो वर्क अ लॉट सर Yes. So thank you very much. This will be the last query, and after that, I'll record. Sir, I was waiting for my query. It is very basic, so I waited for my turn. Okay. Please, I'll take your query as the last query for today. Okay, I'll hold on until the second last question. Now, should I ask?
Yeah, you asked. This is the last question for today. Yeah. Okay. Sir, I am very beginner. I can play basic notes from my right hand. I don't know about chords. I don't know music language as such. Okay. So I am looking out for tutorials as which can lead me to that musical journey. Okay. I am learning music since childhood, but there wasn't some great tutor for me. So I want a tutor. So can you guide me? How should I plan my musical journey? Means I you just are looking, know like, if you're looking for some tutor, I can suggest you for that thing. And how you want to pursue it, your musical journey is totally dependent upon your choices and your will. Sir, you guide me how to find a tutor, how to... Front Row is also offering like live classes on their platform. Mm-hmm. So it's a great platform. I'll suggest you to, means I think Ishan will take over and will brief you about that thing also, means how Front Row is going with the live classes, live teaching for your keyboard and other instruments also, for singing also. They have organized live classes for many things, means. So Ishan will brief you about all that, how to join that, how can you... Sir, ek chota sa question hai, sir. Sir, bas zara sa. Okay. Sir, main ye pooch raha tha, jaise jo advanced calls hoti hai, जैसे मान लीजिए 13 लगानी है, 9 है, कुछ भी है, तो मतलब उसके लिए जरूरी है कि जैसे एक सिंपल ट्रायड तो हो गया, जैसे एफ शार्प माइनर ही है, तो एफ शार्प हो गया, ए हो गया, सी हो गया, तो मतलब अगर जैसे मैं 13 लगा रहा हूँ तो मुझे 7th भी लगाना जरूरी है, उसके बाद 13 लगाऊंगा, डायरेक्ट 13 भी लगा सकता हूँ? मतलब देखो जनरली क्या होता है, इसका रूट चल रहा होता है 7, 9, 11, 13, अगर कोई भी चीज बीच में मिसिंग हो जाती है तो एड नोट हो जाता है, नोट एडेड कहलाता है। अगर सीक्वेंस में चल रहा तो ये एड कॉर्ड्स जो होती हैं, जैसे जैसे कि जैसे जैसे कि सुनो, जैसे कि अभी ये सी है, सी मेजर है, दिस इज सी मेजर 7th, सॉरी सी सी मेजर एंड दिस इज सी 7th, सॉरी सी 7th, सी मेजर 7th ही हो जाती है, दिस इज सी 7th एंड उसमें मैंने 9th ऐड कर दिया, सो दिस इज सी 9th कॉर्ड, दिस इज सी 9th कॉर्ड, 7th हटा दिया, दिस इज सी एड 9। अच्छा, हां ये कंफ्यूजन था मेरे को। सर अब क्लियर है? Sir, we'll take other queries in the next sir, session. Last question, sir. बहुत सारे हैं, पता है मेरे को, चार चार तो लास्ट की आवाजें आ रही हैं अभी तक। सर, सर बहुत सारे सॉन्ग्स में सेम कॉर्ड प्रोग्रेशन, सी 9, अब बी हटा दिया तो योगेश सी एट 9। ईशान, I think you can take over the session, I believe. Yeah, thank you everyone from my side. Thank you so much, guys. Thank you, जो queries रह गई हैं, very sorry. Query नहीं है sir, मैंने आपको एक feedback भेजी है sir. अच्छा. आपको एक feedback के लिए भेजा है. Okay. Could you? मेरा नाम है अनुभव चौधरी. अनुभव चौधरी. Okay. अनुभव. I've sent a video for feedback. My keyboard playing. अच्छा. I'll check it out. I'll see to it. Thank you, guys. That's all. Bye bye.